तपस्या बरस हजार की सत्संग की पल एक तो भी बराबर नहीं तुले बजा कर मानवी अब कर कर मन में कोड़े बार बार पावे नहीं तो तन मन सजन में मानस जन्म की मौज में अब चेतो नहीं दीवारे बिन जा रहेगी बैल जो तेरो गयो जमारो सद्गुरु दयाल की।
समय रे माई मन रे सतगुरु भाई आज तेज की धरी जमायत होते वारी चाले नारी आज तेज की धरी जमायत देवारी चाले नारी और सतगुरु दे कह दूरत जा रे सतगुरु दे कह दूरत भाग जावे यमराई मन रे सतगुरु कर मेरा बहारी सतगुरु संगी नहीं तेरो बिन सतगुरु संगी ना तेरो अंत समय रे माई मन रे सतगुरु मेरा भाई सतगुरु होगा बंधन छुड़ावे फिर मेरे बैठ बताई छुटावे फिर मेरे में होतारी ओ अचल राम तज सकल आसरो अचल राम तज सकल आसरो धरण शरण सुख पाई मन रे सतगुरु कर मेरा भाई ओ बिन सतगुरु संगी नहीं तेरो बिन सतगुरु संगी नहीं तेरो अंत समय माई मन रे सतगुरु कर मेरा भाई बोलो सतगुरु दयाल की जय हो स्वर्ग प्राणी की जय हो मन रे सतगुरु कर मेरा भाई बिना सतगुरु संगी नहीं तेरो अंत समेंगे माई आप जमींदार आदमी पानी लगावा नहीं पानी एक किसी चीज है चाहे मे बरस है किया ही होवे पर पानी को नहीं छोड़ी जाए हाँ जी तो जे वो पानी लागते कि ठल निकल जाए तो वो जमींदार यहाँ सोचे ही ना तो प्राण निकल जाए तो ठीक है जी जद कह लग दे पानी दी टूट जावे ठल जी इस तो दुखा वाली केड़ी गल जी तो इंगमा महाराज जी के वे बिना सतगुरु संगी को नहीं तेरो कोई अठ तू राष्ट्र को धनी बनियो बैठो है नी अब मैं सागे कोई कौन जावे लो देख ले कोई जावे नहीं एक दूसरे की दाबू नहीं देख लो या नैनो आत्मा में खोज करके रोका के बताओ महाराज जी मन तो मरने टाइम को नहीं कई मां बिचारा ही कह दे महाराज तो ये जाना सगड़ा मार बरगा हो जे अरे थे वो क्या भी जाओ थे विशा थे हटी लग गया रो मन रे सतगुरु कर मेरा भाई बिना सतगुरु संगी नहीं तेरो अंत समेंगे माई महाकष्ट महाकष्ट भी नहीं कह जिसको बता कौन सके कि नहीं कह कौन सके ये मेरे सागा गड़बड़ हो रही है तो अजीब लप लप कराएंगे ताड़ो लगा दे दो मरबा आदमी पिछाड़ ले बे आंख खेंच क्या न बंद कर दे बे फिर भी सागे के था के करे जो वो पड़ियो पड़ियो चमके आपा बिन पूछा तेरो के दुख रे के हो रही है तेरे अब वो बताई तो कोई नहीं सके अरे जका बे बिंगा भजन करे बे कह जो प्रभु का भजन करता उसी से यमराज सब डरता अरे इतनी देर बाद जो पानी पियो पानी पीन तो गाड़ी चढ़ गयो तो फिर वो दुख देखे क्या मैं बापड़े बन भजन करेड़ा होना है
मां कष्ट पड़े जब तेरे कोई नहीं आडो आई। मात पिता तिरिया सुत बंधु, सुत कवे पुत्र ने, बंधु कहे बेली ने, तिरिया कवे अपनी पत्नी ने। आमे कोई कोई सागड़ दी कोई को नहीं होवे। फिर के धन दौलत मैल मालिया अरब सगड़ा ही धरिया रह जाए। 1 फुट या 1 इंच जगह कौन देश के अरे वो सगड़ो सटाप छोड़ के ही जावे बेलियो। हाँ जी, धन दौलत माल खजाना सभी धरिया रह जाई। जमगा दूत ले जाएगा पकड़ के फिर गोता खान तो जाई। मन रे सतगुरु कर मेरा भाई, बिना सतगुरु संगी नहीं तेरो अंत समेंगे माई। फिर के हो का राज तेज की धरी हिमायत, जका देश का राष्ट्रपति नहीं भाई बेलियो आप जाई जावे काकी वो ले जे सागे। एर जो कोई गरीब है नहीं भी की को नहीं बहुत बापड़ो ले जे के। राज तेज की धरी हिमायत और देवांगी चाले नहीं देवता लोग का नहीं, जका 33 करोड़ दे देवता है बे ईमान खने तरस है कि हे भगवान मान को जन्म देवे तो मैं कुछ मतलब की कर ले मां। राज तेज की धरी हिमायत देवांगी चाले नहीं। सतगुरु होवे दूर खड़ा रहे बाज जावे जमराई। अठा अपन देखने मात्र बात है, जके कोई तकड़ा आदमी को मुलजम होवे नहीं बिन बटा पुलिसिया यहाँ तेड़ी के फलदाई रखे और थानेदार की कोनी एंटेन करे और बिन ये दिखे नहीं गलार कोई कोनी बिन तो कहीं ने मुंड रेड़ लियो रे और बा पटांगा कन्ना पर लिखिड़ो है के आन मिलो सजना फेर कब आओगी के। हाँ मैं देख गई कही मैं मेरी ना देखी बात पे बड़े बता दिया। आ 14 घंटा की रात है पाठी यहाँ। फिर के हो क्या सतगुरु होवे बंधन छुड़ावे। गुरु महाराज नहीं बंग है बंधन आवनी कौन देवे नेड़े। सतगुरु होवे बंधन छुड़ावे और फिर निर्भय कर दाई। अचल राम तज सकल आसरो फिर गुरु शरण सुखदाई। मन रे सतगुरु कर मेरा भाई। अब एक दूसरे भजन में के है जिसकी महिमा कही नहीं जावे, जिसकी वो महिमा कही नहीं जावे। सहस मुखों से नारा मन रे गुरु कर ज्ञान विचारा। और जिसकी महिमा कही को नहीं जावे, जिसकी महिमा कही नहीं जावे। सहस मुखों से नारा मन रे सोगल भन विचारा। अलखन रंजन कुज भरनासी सबका सरजनहारा। अलखन निरंजन गुरु अविनाशी सबका सिरजनहारा। निर्गुण से सर्वगुण प्रगट निर्गुण से सर्वगुण प्रगट। ओ नित दानो अवतारा मन रे सोगल भन विचारा।
बरसावे ओ सर्वण किए भाव पारा बाबा के रूप जल बरसावे सर्वण किए भाव पारा उत्तम मध्यम कन्हैया ऊपर उत्तम मध्यम कन्हैया ऊपर बरसा कराई के सारा मन रे सोगल पर नयो धारा जिनकी में माता कयन गावे जिनकी में मां कयन गावे सहज मुख से नारा मन रे सोगल पर नयो धारा समरूप सदाई ओ वर्षा ज्ञान अपारा ओ गुरु सुखराम समरूप सदाई अब वर्षा ज्ञान अपारा चल राम है जल में जल चल रामान नौ सरवरिया पियो मनुष्य सारा मन रे सोगल पर नयो धारा जिनकी में माता कयन गावे जिसकी मैं मां कयन गावे सहज मुख से नारा मन रे सोगल पर नयो धारा बोलो सतगुरु दयाल की स्वर्ग प्राणी की मन रे सो गुरु परम उधारा। तो भाइयों गु नाम अंधेरे को है रू नाम है चानने को है जी। मन रे सो गुरु परम उधारा जिसकी महिमा कही ना जावे वो सहस मुखा से है न्यारा। जिया सहस नागो बन भगवान ने कहो हे भगवान तेरो मैं गुण गाऊं नी मन बड़ो आनंद आवे। मेरे एक फण में दो जीव होवे नी तो एक सांस में तेरा दो नाम ले लूं तो एक फण में दो जीव प्रकट होगी। हे भगवान बड़ो ही आनंद आवे जे मेरे दो फण होवे और दो जीव चार जीव होवे यहाँ करते करते बन सहस फण प्रकट कर लिया लेकिन भी परमात्मा की लीला को कोई पार नहीं पाए हैं जी। फिर के हो क्या परमार्थ को जग में आवे परमार्थ को जग में अलख नरंजन गुरु अविनाशी नरंजन कौन परमात्मा और गुरु अविनाशी किया है के गाम को नी नाम को नी रंग को नी रूप को नी घर को नी बार को नी और गुरु महाराज बिंग खुरो ले गिर बिंग साके बात करा दे महाराज की बात तो अजीब है कौन के लेकिन आत्मा आत्मा कवा बिंगे रंग को नी रूप को नी धूप को नी छाया को नी गांव को नी नाम को नी अरे भी आत्मा जैसा के बात करावे भगवान कौन गुरु महाराज बोलो कौन क्या है बोलो महात्मा है जी। एक कीर्तन में क्या है कहे मेरे परमात्मा तू है मेरी आत्मा हर कह ऋषि महात्मा कर पापों का खात्मा है जी। तो फिर के अलख नरंजन गुरु अविनाशी सब गाई सर्जन हारा वो की कोई दुश्मन को नहीं है महाराज जी सब कोई मित्र है। निर्गुण से सुरगुण हो प्रकट है तो वो निर्गुण पर शरीर धारण करे बिना बोल को नहीं सके है जी। निर्गुण से सुरगुण हो प्रकट है और नित्य जानो अवतारा। अब संत जो को नित्य अवतार है अब अठे बैठा और दिन के कोई और गांव के अंदर चला जाऊंगा संत जो को नित्य अवतार तो बाकी ने वर्षा के है क्या वचन रूपी वर्षा है इनकी जान की समझ आवे नहीं
भाई कह बड़ो जड़ लाग रही है। अरे कोई मेरे पर के नहीं समझा वो कह के बड़ो जड़ जड़ करने लाग रहा है कीचड़ मार मोटो ही को नहीं है। हाँ जी मावा के रूपी जल वर्षावे बचन रूपी मावा के रूपी जल वर्षावे श्रवण किए भाव पारा उत्तम मध्यम कनिष्ठा ऊपर वह वर्षा करे एक सारा। उत्तम का निपेड़ी जगह ने मध्यम कवे जिया श्यामलाट है अकूरड़ी है तो वो सगड़ांग ऊपर भगवान एक सी वर्षा करे। उत्तम मध्यम कनिष्ठा ऊपर वर्षा करे एक सारा मन रे सो गुरु प्रमोधारा जिसकी महिमा कही नहीं जाए से मुखों से न्यारा। मावा के रूपी जल बरसावे और श्रवण किए भाव पारा उत्तम मध्यम कनिष्ठा ऊपर वर्षा करे एक सारा। फिर कह गुरु सुख राम समरूप सदाई और बरसाया ज्ञान अपारा अचल राम अनभाव सागर भरिया पियो मानु सजन सारा। मान को पीस के अब बैठे पशु गणाई है जितनी दूर के मांगी स्पीकर की आवाज आवे पर बात नहीं है ठाको नहीं सत्संग होने लाग रही है जी। अरमान खुए नहीं जो को जो समझ में नहीं आवे तो दूसरे फोर के पूछ ले महाराज जी बात की है का नहीं। बोलो सतगुरु दयाल